So your next term is nucleus. Nucleus is a cell organelle that was discovered by Robert Brown as early as 1831 de vich. Robert Brown ne nucleus nu discover kita. Nucleus stained by the basic dyes was given the name chromatin by Fleming. Fleming ne inu naam ditta chromatin. Chromatin kyon ditta? Kyunki ithe color jehdiyan basic dyes si stain unna da color chad janda si. The interphase nucleus. Interphase stage a nucleus di. Nucleus of a cell when it is not dividing. जदों सैल डिवाइड नहीं कर रहा उस टाइम की जड़ी स्टेज आनू असी कहता इंटरफेस. नैक्सट चैप्टर के सारिया स्टेजस के बारे आ रहा आ ठीक है वो इंटरफेस भी आऊगा. हैज़ हाईली एक्सटेंड एंड इलेबरेट न्यूक्लियो प्रोटीन फाइबरस कॉल्ड द क्रोमैटिन. इंटरफेस जड़ी न्यूक्लियस दी स्टेज आ उहदे विच पुत्तर जी थोनू फाइबरस धागियां वर्गे ठीक है धागियां वर्गे न्यूक्लियो प्रोटीन दिसदे आ. हैज़ हाईली एक्सटेंड एंड इलेबरेट न्यूक्लियो प्रोटीन फाइबरस कॉल्ड क्रोमैटिन. धागियां इस तरह थ्रैड लाइक स्ट्रक्चर्स दिसदियां ने जिन्हां नू असीं क्रोमैटिन कहने आ. न्यूक्लियर मैट्रिक्स भी मिलेगी एंड वन और मोर स्फेरिकल बॉडीज कॉल्ड द न्यूक्लियोलाई जां सिंगल असी उन्हों न्यूक्लियोलस कहने हैं. इंटरफेस स्टेज दे उत्ते न्यूक्लियस दे विच थोनू एक तां थ्रेड दिसणगे जिन्हां नूं असी क्रोमैटिन कहने हैं. न्यूक्लियर मैट्रिक्स भी दिसूगी एंड न्यूक्लियोलाई भी दिसने ने. फिगर 18.10 दे विच दे हैव शोन यू द न्यूक्लियोलस थ्रेड जिहड़ी स्फेरिकल स्ट्रक्चर न्यूक्लियाई भी कहने इहनूं एंड नैक्सट न्यूक्लियर पोर न्यूक्लियर मैमब्रेन दे विच जिहड़ी होल आ न्यूक्लियर मैमब्रेन. इलैक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी हैज़ रिवील्ड दैट द न्यूक्लियर इनवेल्व विच कंसिस्ट ऑफ टू पैरेलल मैमब्रेन्स with a space between them called the perinuclear space. Electron microscope di study nalo dass rahe ne nuclear envelope means nuclear di jehdi outer layer aa oh do membranes ne jehdiyan ek dusre de parallel hi chaldiyan ne theek aa ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੇਸ ਆ. ਇਹ ਸਪੇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੈਰੀ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਸਪੇਸ. ਦੈਟ ਫੋਰਮਸ ਏ ਬੈਰੀਅਰ ਬਿਟਵੀਨ ਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲਸ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਇਨਸਾਈਡ ਆਫ ਦਾ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਐਂਡ ਸਾਈਟੋਪਲਾਸਮ. ਇਹ ਬੈਰੀਅਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਦੋਨੇ ਲੇਅਰਸ ਅਤੇ ਆਹ ਵਾਲਾ ਫਲਿਊਡ ਮਟੀਰੀਅਲਸ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਅਤੇ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਬਾਹਰ ਸਾਈਟੋਪਲਾਸਮ 'ਚ ਆਉਣ. ਹੁਣ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਪਿਆ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕੀ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਅੰਦਰ. ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਆ ਜੈਨੇਟਿਕ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਡੀ ਐੱਨ ਏ ਔਰ ਆਰ ਐੱਨ ਏ. ਆਊਟਰ ਮੈਂਬਰੇਨ ਰਿਮੇਨ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਵਿਦ ਦਾ ਐਂਡੋਪਲਾਜ਼ਮਿਕ ਰੈਟੀਕੁਲਮ ਐਂਡ ਬੀਅਰ ਰਾਈਬੋਸੋਮ. ਬਾਹਰਲੀ ਮੈਂਬਰੇਨ ਅੱਗੇ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਆ ਐਂਡੋਪਲਾਜ਼ਮਿਕ ਰੈਟੀਕੁਲਮ ਨਾਲ ਜੀ ਅਤੇ ਰਾਈਬੋਸੋਮਸ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ. A number of places the nuclear envelope is interrupted by minute pores which are formed by fusion of its two membranes. ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਦੋਨੇ ਮੈਂਬਰੇਨ ਆਪਸ 'ਚ ਐਵੇਂ ਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਮੀਨਸ ਇੰਟਰਪਟਡ ਹੋਈ ਹੋਈ ਆ ਉੱਥੇ ਪੂਰੀ ਮਤਲਬ ਵੀ ਕਹਿਣ ਸੇ ਕਿ ਉਹ ਲੇਅਰ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇੱਕ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੋਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਦੋਨੇ ਮੈਂਬਰੇਨਸ ਆਪਸ 'ਚ ਫਿਊਜ਼ ਹੋਣ ਨਾਲ. ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਪੋਰ ਆਰ ਪੈਸੇਜ ਥਰੂ ਵਿੱਚ ਦਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਆਰ ਐੱਨ ਏ ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਮੋਲੀਕਿਊਲਸ ਟੇਕ ਪੇਸ ਇਨ ਬੋਥ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਦਾ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਐਂਡ ਦਾ ਸਾਈਟੋਪਲਾਸਮ. ਇਹ ਪੋਰ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਡੀ ਐੱਨ ਏ ਆਰ ਐੱਨ ਏ ਨੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਆਰ ਐੱਨ ਏ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਟੀਨ. Normally there is only one nucleus per cell.
आम तौर पर एक सैल च एक न्यूक्लियस होंदा आ, बट जरूरी नहीं कि एक चेक होवे, वेरिएशन इज ऑब्जर्व। कईयां दे विच एक च मल्टी न्यूक्लियाई भी होंदे ने। सम मैच्योर सैल्स इवन लैक न्यूक्लियस, कुछ सैल्स दे विच न्यूक्लियस नहीं होंदा। किहड़े सैल्स ने? एरिथ्रोसाइट्स ऑफ मैनी मैमल्स, एरिथ्रोसाइट्स ने जिहड़े साढ़े ब्लड सैल्स ने, ब्लड दे विच इक एरिथ्रोसाइट सैल ने, उहनां दे विच न्यूक्लियस है नहीं। एंड सीव ट्यूब्स ऑफ सैल्स ऑफ वैसकुलर प्लांट, वैसकुलर थोड़े कोल हो गया जाइलम, ठीक है, जाइलम ते फिलोएम, उहनां दीआं जिहड़ीआं सीव ट्यूब्स ने उहनां दे विच वी की नहीं हैगा, न्यूक्लियस है नहींगा। न्यूक्लियर मैट्रिक्स की आ, और द न्यूक्लियोप्लाज्म दैट कंटेन द न्यूक्लियो, जिहड़ा बाकी दा मटीरियल आ जिहदे अंदर न्यूक्लियस पिया, दैट कंटेन द न्यूक्लियोलस एंड क्रोमैटन, जिथे न्यूक्लियोलस ते क्रोमैटन कट्ठे पए ने ते थोड़ा जैली लाइक मटीरियल होऊ, असी न्यूक्लियोप्लाज्म कहता। न्यूक्लियस स्फेरिकल स्ट्रक्चर्स ने पुत्र जी, द कंटेंट ऑफ द न्यूक्लियस न्यूक्लियोलस इज कंटिन्यूस विद रेस्ट ऑफ द न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियर स्फेरिकल स्ट्रक्चर्स ने जिहड़ियां न्यूक्लियोप्लाज्म दे विच पईआं ने, ए न्यूक्लियोलस कंटिन्यूस ने विद रेस्ट ऑफ, सारे न्यूक्लियोप्लाज्म च पए ने, एज इट इज़ नॉट ए मैमब्रेन बाउंड, ए न्यूक्लियोलस मैमब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर्स नहीं, एज इट इज़ पए। इट इज़ द साइट फॉर एक्टिव राइबोसोमल आर एन ए सिंथेसिस, ए वो जगह जिथे आर एन ए ने बनना आ। लार्जर एंड मोर न्यूमरस न्यूक्लियाई आर प्रेजेंट इन द सैल्स एक्टिवली कैरिंग आउट प्रोटीन सिंथेसिस, जिहड़े सैल दे विच प्रोटीन बन रही हुंदी आ उन्हां च इन्हां दा नंबर बहुत ज़्यादा हुंदा आ, न्यूक्लियोलाई न्यूक्लियोलाई का।